इसको भी सारी जिंदगी बाकी रखना है। यह नहीं है कि मदरसे के अहाते में तो बड़े आराम आराम से मुन्ना बंद करके खूबसूरत लबो लहजे के साथ, और जब अपनी जगह पर मंजिल याद करने का वक्त आया तो हंगामा बर्पा कर दी। जब आप यहाँ से फारग हो गए, रमजान शरीफ की तैयारी करने का वक्त आया तो हंगामा बर्पा। हमें इसी खूबसूरत अंदाज को आगे बढ़ाना है ताकि मार्केट में, माशरे में ऐसे तलबा की तरफ, यानी ऐसे तलबा की तादाद बढ़ जाए जो खूबसूरत कुरान पढ़ते हैं, और लोग ये मुतालबा करें इस तरह हमें अपने बच्चे को हाफिज बनाना है, हमारे बच्चे की तिलावत इस तरह की होनी चाहिए। ये सब की होनी चाहिए, गिने चुने बच्चों की नहीं। मेरी तीसरी गुजारिश ये है